जब कोई व्यक्ति छींकता है तब हवा में छोटे छोटे बूंदें फैलती हैं। ये बूंदें आसपास के लोगों और सतहों पर वायरस को फैला सकती हैं। बच्चा पार्क में छींकता है जबकि अन्य बच्चे उसके आसपास हैं और वायरस के संभावित फैलाव से अनजान हैं। ये प्रदर्शित करता है कि कैसे एक साधारण छींक दूसरों को प्रभावित कर सकती है। ये एक चित्रण है जो दिखाता है कि छींकने से वायरस युक्त बूंदें कैसे चारों ओर फैलती हैं। यह संकेत करता है कि ऑफिस में कीबोर्ड और फोन जैसे सतहें कितनी आसानी से संक्रमित हो सकती हैं।